8400 400 400 याद कर लीजिए ये व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब आपका मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री बायो हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत वीडियो सोल्यूशन, वो भी आपके व्हाट्सएप नंबर पे। बस आपके व्हाट्सएप पे डाउट नट का 8400 400 400 नंबर सेव करना है, उसका चैट ओपन कीजिए, फिर जो भी आपका डाउट है उस सवाल का फ़ोटो खींचना है, उसे क्रॉप करना है और 5 सेकेंड में उसका आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। क्लास 6 to 12 IIT JEE NEET CBSE और सभी स्टेट बोर्ड के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाए और 8400 400 400 पे अपना सवाल कीजिए, आपके सभी डाउट आउट कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हेलो एवरीवन, टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी चैप्टर नंबर 11 रेशियो एंड प्रोपोर्शन प्रैक्टिस सेट नंबर 28 क्वेश्चन नंबर 3 टू क्वेश्चन नंबर 6 वी आर गोइंग टू कंप्लीट इन टुडेज वीडियो। These questions that as problem sums we are going to solve in today's video, and question number 1 and 2 I have already done. The link of this video will be provided in the description box, you all can watch it over there. So let's start with question number 3. Reema has 24 notebooks and 18 books. Find the ratio of notebooks to books. Okay, so matlab notebooks and books, these are the two numbers that they have given us. You all have to form a ratio of it. So first, whatever has been given, we will write. That is, Reema has 24 notebooks. All right, and Reema has or she has 18 books, isn't it? This is what has been given in the textbook. So iska ratio kya ho jayega, 24 as to 18, right? So 24 upon 18, you all have to write it in the ratio form. Okay, when it is divided with 6 4s are 24, 6 3s are 18. So what they have asked in the question, what is the, find the ratio of notebooks to books. Notebooks to books. Alright. So therefore, the ratio of notebooks to books are 4 as to 3. Got it, children? It is very easy. Same sums we have done in the previous video, that is question number 1 and 2. In the same way, you all have to solve the problem sum also. Now let's move on to the fourth one. 30 cricket players and 20 coco players. Cricket players and coco players, these are the two elements that have been given, are training on a field. What is the ratio of cricket players to the total number of players? Okay, so excuse me, you all have to find the total numbers. The total numbers kitne hoenge, cricketers aur khoko ko mila ke 30 and 20. So everything, whatever is been given and what is been asked, that you all have to write. Read the question properly. What is the ratio of the cricket players? Matlab cricket players ko lena hai and to the total number of players. To the total matlab ye dono ka total kitna hoga wo. So first we will write whatever is been given. 30 cricket players, okay, and 20 coco players, okay. Then total number of players, kitne hai total number of players, add karo, that is 30 plus 20 is equal to 50. Why we have taken total number of players? Because cricket players to the total number of players, we have to find the ratio. Question mein waise diya hua hai. So what, therefore, ratio of cricket players to the total number of players, isn't it? ये पूछा हुआ है. So ratio of cricket players कितना है? 30. Okay, number of cricket players 30. To the total number of players, total number of players कितने है? 50. So as to 50. Got it? So in this way you all have to write, that is
क्रिकेट प्लेयर्स अपॉन टोटल नंबर ऑफ प्लेयर्स। आई बात समझ में? सो इट इज इक्वल टू 30/50। आई होप इट इज क्लियर नाउ। तो इसका रेशियो फाइंड करना है, देयरफॉर 30/50 वी विल डिवाइड इट विथ 5। ओके 5, 6 और आई विल शो यू बोथ द वेज। 5, 6 आर 30, 5, 5, 5, 10 आर 50। ऑल राइट, रिड्यूस फॉर्म करना है आगे भी बिकॉज इट इज नॉट द लोवेस्ट फॉर्म। सो 2, 3 आर 2, 5 आर, सो आंसर इज 3/5। एंड द अदर स्टेप इज डायरेक्टली भी हम इसको रिड्यूस कर सकते हैं। 0, 0 कट कर लो, ओनली 3/5 विल बी रिमेनिंग। सो एनी वन स्टेप यू ऑल कैन डू, इधर दिस वन और दिस वन, बोथ आर गोइंग टू गिव द सेम आंसर। सो देयरफॉर द रेशियो ऑफ क्रिकेट प्लेयर्स टू द टोटल नंबर ऑफ प्लेयर्स आर 3/5। गॉट इट चिल्ड्रन? सो इन दिस वे फोर्थ क्वेश्चन इज ओवर। लेट्स मूव ऑन टू द फिफ्थ क्वेश्चन। Snehal had a red ribbon, that is 80 centimeter, red ribbon 80 centimeter, blue ribbon 2.2 meter long. What is the ratio of the red ribbon to the blue ribbon? मतलब red ribbon, blue ribbon का हमें ratio find करना है. First, we will convert meter into centimeter. Okay, so fifth one. रेड रिबन कितना है 80 सेंटीमीटर लॉन्ग। ओके फिर ब्लू रिबन इट इज 2.20 मीटर, मतलब इसको अगर कन्वर्ट किया तो कितना हो जाएगा 220 × 100 इज इक्वल टू 220 सेंटीमीटर। Got it? तो हमें सेंटीमीटर में चाहिए। Got it? So therefore, length of red ribbon upon length of blue ribbon. तो कितना आ जाएगा? Length of red ribbon 80, length of blue ribbon 220. All right, तो इसको हम डिवाइड करेंगे, therefore 80 डिवाइडेड विथ 2, हम 2 के टेबल से इसको डिवाइड करेंगे, डिवाइडेड विथ 2, सो 2, 0, 0 कट हो जाएगा, 2 4s आर 8, ओके एंड 2 1s आर मतलब 2 11s आर 22, सो therefore द रेशियो ऑफ रेड ribbon to blue ribbon is 4/11. Got it, children? So sixth question is very easy, children. It is just lengthy, बहुत easy है. Shubham's age today is 12 years. Okay, and his father's age is 42 years. शुभम का एज 12 साल है, फादर का एज 42 है. शुभम्स मदर एज इज यंगर देन हिज फादर बाय 6 ईयर, मतलब शुभम की मम्मा उसके पापा से 6 साल छोटी है. तो उनका एज कितना होगा? इफ वी माइनस फादर्स एज विद 6 ईयर्स, हमें मदर का एज मिल जाएगा. ओके सो तीनों का भी एज मिल गया. उसके बाद हमें ये तीन रेशोज फाइंड करने हैं विच इज बिन गिवन. तीनों के अलग अलग रेशोज फाइंड करना है. सो फर्स्ट हमें जो दिया है दैट इज शुभम्स एज टुडे इज 12 इयर्स, फादर्स टुडेज एज इज 42 इयर्स, देन व्हाट इज मदर्स टुडेज एज? तो उसको हमने क्या करना है,
दिया हुआ क्या है, शी इज मदर इज यंगर देन हिज फादर बाय 6 years, मतलब पापा की एज कितनी है 42 और मामा कितने साल छोटी है 6 साल छोटी है, सो 36। ओके, सो हमें तीनों का भी एज मिल गया है, गॉट इट। नाउ नेक्स्ट हमें एक और फाइंड करना है फॉर द थर्ड रेशो, वो हम बाद में फाइंड करेंगे। ओके, सो फर्स्ट इज रेशो ऑफ शुभम्स एज टू हिज मदर्स एज टुडे, इसका फर्स्ट रेशो फाइंड करना है। सो रेशो ऑफ शुभम एज टू हिज मदर्स एज टुडे, तो कितना होगा रेशो ऑफ शुभम्स एज टुडे 12 एंड टू हिज मदर्स एज टुडे, तो कितना है एज टू 36, गॉट इट। सो जब हम ये लिख के रखते हैं तो जब सेंटेंस आता है इट बिकम्स ईजी फॉर अस टू राइट द नंबर्स। ओके, तो अभी इसको कैसे लिखना है, 12 ऊपर 36 नीचे, डिवाइडेड विथ द टेबल ऑफ 12, 12 वन्स आर 12, 12 थ्रीज आर 36। ओके, तो मिल गया आंसर। कंक्लूजन लिखना है रेशो ऑफ शुभम्स एज टू हिज मदर्स एज इज 1:3। ऑल राइट, नाउ नेक्स्ट क्या है, सेकेंड वन इज रेशो ऑफ शुभम मदर मदर्स एज टुडे टू हिज फादर्स एज टुडे। ओके, सो शुभम्स टुडेज, शुभम की मामा का टुडेज एज कितना है 36। ऑल राइट, टू हिज फादर्स एज टुडे, तो उनका टुडेज एज कितना है 42, बराबर। सो अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस हमने लिख लिया 36 ऊपर 42 नीचे, दोनों भी 6 के टेबल में आते हैं, सो डिवाइडेड विद 6, 6 6s आर 36, 6 7s आर 42, मतलब रेशो मिल गया, दैट इज देयरफॉर। सेंटेंस पूरा लिखना है, सो कंक्लूजन यू ऑल हैव टू राइट इट, रेशो ऑफ शुभम्स मदर्स एज टुडे टू हिज फादर्स एज टुडे इज 6:7। नाउ द थर्ड वन इज रेशो ऑफ शुभम्स एज टू हिज मदर्स एज व्हेन शुभम वाज 10 years old। ओके, तो मतलब शुभम कितने साल का है, शुभम इज 10 years old। ओके, सो रेशो ऑफ हिज मदर व्हेन ही इज 10 years old, तो मतलब ये 10 साल का है और टुडे ही इज हाउ मच इयर्स 12 years। ओके, मतलब 2 साल पीछे वाली बात है, तो अगेन हमें मदर का एज फाइंड करना है, मदर्स एज इज 36 माइनस 2, तो ये 2 क्यों आया, बिकॉज शुभम 12 साल का है टुडे। ओके, बट आज उसकी एज कितनी है, पहले उसकी एज कितनी थी 10 साल जब वो था, तब उसकी मामा का एज कितनी रही होगी, तो इट विल बी 34, बराबर। When he was 12, उसकी मामा का एज 36 था, जब वो 12 साल का हो जाएगा तो उसका उसकी जब वो उसकी मामी 12 साल की थी तो वो 36 years का था, जब वो 10 years का था तो उसकी मम्मी 34 years की थी, got it? तो दोनों के बीच में डिफरेंस कितना आता है 2 का, इसीलिए हमने मामा का एज को माइनस किया विथ 2 सो दैट वी विल बी एबल टू गेट 34। सो रेशो फाइंड करना है 10/34। ओके, सो 10:34 इसको ऐसे फाइंड करना है, डिवाइडेड विथ 2, सो 2 5s are 10 एंड 2 1s are 2 2 7s are 14। सो एट द एंड यू ऑल हैव टू कंक्लूड द स्टेटमेंट, द रेशो ऑफ शुभम्स एज टू हिज मदर्स एज व्हेन शुभम वाज 10 years old इज
5 as to 17. I hope this exercise is clear to everyone. Ye video, ye wala question jo hai, 6th wala question, you all have to rewind and practice the sum again and again, children. It is very easy, just it looks lengthy. Okay, so see you in the next video. Till then, take care. Bye.